आप सभी को स्वागत है माँ फर्नीचर पेज पे। अभी हम लोग क्या करेंगे, कार्ड ज्वाइंट करेंगे। तो उसके लिए हम लोग कौन सा केमिकल यूज कर रहे हैं वो सब बताएंगे। इससे पहले हम लोग ने आगे लकड़ी को रंधा कर लिए हैं और जो उसका ज्वाइंट है वो भी हम लोग ने मिला लिए हैं। अभी हम लोग को बारी है इसको ज्वाइंट करने का। तो हम लोग एक केमिकल यूज करते हैं जो सिर्फ 15 से 20 मिनट में काम कर जाता है। अभी हम लोग को केमिकल लगाएंगे। केमिकल लगाने के बाद उसको फिर सेकेंड से 20 से 25 मिनट के लिए उसको कस के रख देंगे। उसके बाद फिर वो ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा। हम लोग को ये दरवाज़ा के लिए पैनल जोड़ना है जो कि 2.5 फुट बाय 6 फुट का पैनल है। तो इसके लिए हम लोग ने 7 पीस में लकड़ी ज्वाइंट किए हैं। तो वीडियो का अंत तक बने रहिएगा तभी समझ में आएगा कैसे ज्वाइन किया जाता है। और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और एक कमेंट कर दीजिएगा। ये 8 है।